to my YouTube channel Let Exponent. My name is Yashika. So with the request from the students who are preparing for their 12th board exam, so they requested me that I should start with a crash course on accountancy. So in this video I have come up with the partnership accounting, and this video is not just for the students who are preparing for their 12th boards, but it will also help the students who are preparing for their NTA NET exam, because there are many questions which are asked from the basic concepts of partnership. So it will be helpful for them as well. So let's get started. What do you actually mean by partnership? Partnership is a relationship between two or more persons who agree to share the profit of the business carried on by all or any one of them acting upon all, which means that the partner can act as the agent for the other partners, right? So now in partnership, you would have heard about the term called partnership deed. Partnership deed is an oral or written agreement between the partners, which states all the rules of partnership, like what are the name of the partners, what is the name of the partnership firm, what will be their profit sharing ratio, and whether the salary to the partners will be given or not, whether the interest in capital and interest in drawings will be charged, and all these rules, all these things are mentioned in the partnership deed, right? But when the partnership deed is silent or when partnership deed is absent, then in case of that, the Partnership Act states that the salary to the partners will not be given, interest in capital to the partners will not be given, interest in drawings will not be charged, and profit sharing ratio will be equal, right? But interest on loan will be charged at the rate of 6%, which means ki agar partnership deed silent hai ya partnership deed nahi bhi hai to baaki sari cheeze to nahi milengi, par interest on loan chahe likha hai chahe nahi likha, interest on loan will be charged at the rate 6%, right? So before starting with the practical aspects of partnership, one concept which I would like to tell is what is charge against profit and what is apportionment out of profit, right? Is concept ka jana bahut zaruri hai aapka. Charge against profits means that in case the firm is running into loss or profit, there are some expenses which had to be borne by the firm. Hamare paas koi ऑप्शन नहीं है कि यार जब प्रॉफिट होगा ना हम सिर्फ तभी देंगे इसको, ये कोई ऑप्शन नहीं है. चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट मींस ये सारे एक्सपेंसेस जो है ना देने ही देने पड़ेंगे, चाहे फर्म लॉस में रन कर रही है तब भी, राइट? एंड अपोर्शनमेंट आउट ऑफ प्रॉफिट मींस दैट द फर्म विल गिव दीज एक्सपेंसेस, विल डिस्ट्रीब्यूट दिस एक्सपेंसेस टू द पार्टनर्स ओनली इफ द फर्म इज रनिंग इन टू प्रॉफिट. मतलब जिस साल फर्म को प्रॉफिट होगा उस साल पार्टनर को मिल जाएगा, वरना नहीं मिलेगा. दिस इज कॉल्ड अपोर्शनमेंट आउट ऑफ प्रॉफिट, ठीक है? नाउ आप सबको ये तो पता होगा कि प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट कैसे बनाते हैं. प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट वी रिकॉर्ड ऑल द इनडायरेक्ट एक्सपेंसिस एंड गेन ऑफ द फर्म्स, जो हमें रिकॉर्ड करना ही करना है, हमारे पास कोई चॉइस नहीं है. जैसे इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस, राइट, जैसे रेंट, एडवर्टीजमेंट, ऑल दीज थिंग्स आर रिकॉर्डेड इन एन अकाउंट विच इज कॉल्ड पीएनएल अकाउंट, राइट? सो द प्रॉफिट अराइजिंग फ्रॉम पीएनएल अकाउंट इज कॉल्ड नेट प्रॉफिट, ठीक है? जब हमने एक बार पीएनएल अकाउंट बना दिया, द नेक्स्ट अकाउंट इज पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट. पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट में हम क्या करते हैं, जो नेट प्रॉफिट पीएनएल अकाउंट से आएगा ना, वो नेट प्रॉफिट सबसे पहले हम क्या करेंगे, कैरी फॉरवर्ड करेंगे पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट में, ठीक है? नाउ इन पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट वी रिकॉर्ड ऑल दोज एक्सपेंसेस एंड गेन व्हिच आर रिलेटेड टू द पार्टनर, लाइक सैलरी गिवन टू पार्टनर्स, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल गिवन टू पार्टनर्स, interest on drawing charge to the partners, all these things are recorded in P&L appropriation account, and all these things will be distributed among the partners only if firm has profit, right? Jab profit hoga tabhi partner ko wo cheez mil jayegi, theek hai? Now one thing which you should
understand here is interest on drawing and interest on capital ka concept. Hota kya hai abhi? Interest on capital means when I have contributed some amount of capital to the firm, to firm kya karegi? Partner ko kya degi? Interest degi us par. To firm ne mere ko interest diya, to firm ke liye wo kya hua? Expense hua. But for the partner it is income. To aapko ye samajh mein aana chahiye, interest on capital is an expense for the firm, but it is income for the partner. In the same manner, interest on drawing means jab partner ne firm se paise nikal liye personal use ke liye, which is called drawings. To ab firm kya karegi, wo us par drawings par interest charge karegi. So interest on drawing is an income for the firm, but it is an expense for the partner. To aapko ye concept samajh mein aana chahiye ki kaun si income hai aur kaun si expense hai. So when we are preparing P&L appropriation account, we should keep in mind ki firm ke liye kya expense hai aur firm ke liye kya profit hai. So as you know, this is the credit side and this is the debit side, right? So in credit side we record all the income and in debit side we record all the expenses. Firm ke liye jo income hai, jaise interest on drawing, wo hum credit mein dikhayenge. Firm ke liye jo loss hai, jaise salary dena, interest on capital partner ko dena, wo kya hai? Expense hai. To wo hum kahan dikhayenge? Debit side mein, right? So this is how we prepare P&L appropriation account. So one thing which students get confused in this year is net profit ka concept. Agar aapko ye samajh mein aa gaya na, to half of your problem is done. Dekho, ye jo net profit hai, ye net profit hai jo hum P&L se likhkar yahan pe carry forward karte hai, right? So this net profit is before salary, interest and capital drawing. Isko minus abhi humne nahi kara, right? Isse abhi humne charge nahi kara. This is before charging salary, interest and capital, ठीक है? अब ये जो profit आ गया, balancing figure जो हम बाद में profit जो आएगा, वो हम distribute करेंगे partners में, ये profit है, ये क्या है? After salary, interest and capital. तो ये समझ में आता है, this profit is before and this is after, ठीक है? Question में अगर दिया हुआ है, net profit is 1 lakh rupees and this 1 lakh is after charging salary. मतलब जो 1 lakh rupees है ना, इसमें से मैंने सैलरी पहले से ही माइनस कर दी है, तब आया 1 lakh rupees. बट यहाँ क्या चाहिए होता है हमें? यहाँ चाहिए होता है नेट प्रॉफिट बिफोर सैलरी. तो अब हमें आफ्टर से बिफोर में जाने के लिए क्या करना पड़ेगा? सैलरी को वापस ऐड करना पड़ेगा. सो हियर नेट प्रॉफिट विच यू विल टेक इज 1,20,000, राइट? तो क्वेश्चन में अगर आपको कुछ भी चीज बिफोर दी हुई है, बिफोर इंटरेस्ट एंड कैपिटल, तो सॉरी आफ्टर दी हुई है, तो आपको बिफोर में जाने के लिए क्या करना पड़ेगा? उसमें वापस ऐड करना पड़ेगा, राइट? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है और ये क्वेश्चन पूछते हैं बोर्ड्स में, राइट? सो दिस वाज ऑल अबाउट पीएनएल एप्रोप्रिएशन अकाउंट, ठीक है? अब इसी का ही अगर आपको बोला जाए जर्नल एंट्री बनाओ, दिस इज द अकाउंट. नाउ इफ आई वॉन्ट टू मेक जर्नल एंट्री आउट ऑफ दिस, तो अगर आई बोल रही हूँ सैलरी की एंट्री, तो क्या बनेगी वो? पीएनएल एप्रोप्रिएशन अकाउंट डेबिट टू सैलरी, राइट? So the next thing is, अब हम क्या बनाएंगे? पहले हमने P&L appropriation account बना लिया, now we will make partners capital account. Partners capital account are of two types, capital account are of two types, one is fixed capital and second is fluctuating capital. जब capital fix है तब दो accounts बनते हैं, एक account बनता है partners capital account और एक बनता है partners current account. जब कैपिटल फ्लक्चुएटिंग है तो सब तब सिर्फ एक ही अकाउंट बनता है, वो है पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, राइट? व्हेन द कैपिटल इज फिक्स, तो पहले हम क्या बना रहे हैं? पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट. सो वन थिंग विच यू शुड नो हियर इज व्हेन द पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट इज इंक्रीजिंग, देन यू विल शो इट इन क्रेडिट साइड, एंड व्हेन द पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट इज डिक्रीजिंग, यू विल शो इट इन डेबिट साइड. जैसे अगर मैं बोल रही हूँ, अब ये मैंने बनाया फिक्स कैपिटल अकाउंट. फिक्स कैपिटल अकाउंट में पहले हमने क्या बनाया? पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट. इस अकाउंट में हम सिर्फ तभी कैपिटल अल्टर करेंगे जब या तो कैपिटल नई इंट्रोड्यूस हो रही है या फिर जब पार्टनर कैपिटल विड्रॉ कर रहा है. सिर्फ ये दो चीज दिखाते हैं हम पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में, इन द केस व्हेन पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट इज फिक्स, ठीक है?
हमने सिर्फ दो चीजें दिखाई, एडिशनल कैपिटल और विड्रॉल. When the new capital is introduced in the firm, तो इससे क्या होगा, पार्टनर का कैपिटल अकाउंट क्या होगा, बढ़ जाएगा. पार्टनर का कैपिटल अकाउंट बढ़ रहा है तो मतलब हम कहाँ दिखाएंगे, क्रेडिट में, बाय कैश, राइट. अब अगर पार्टनर ने विड्रॉ करी तो क्या होगा, पार्टनर का कैपिटल अकाउंट डिक्रीज हो रहा है, विच विल शो इट इन डेबिट साइड, राइट. इस अकाउंट में सिर्फ यही चीज आती है, राइट. नेक्स्ट जो भी और ट्रांजेक्शन है लाइक ड्रॉइंग्स, इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग, कैपिटल, ये सब कहाँ दिखाएंगे हम, करंट अकाउंट में, राइट. इन दिस इसके अंदर भी सेम लॉजिक, अगर अकाउंट बढ़ रहा है तो क्रेडिट, कम हो रहा है तो डेबिट. अगर इफ आई टॉक अबाउट इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, पार्टनर इज रिसीविंग इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, सो इट विल इंक्रीज पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, सो दैट्स व्हाई इट इज शोन इन क्रेडिट साइड, राइट. तो क्रेडिट में क्या क्या आ जाएगा, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, सैलरी, और डेबिट में ड्रॉइंग्स, इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स, राइट. सो ऐसे बनाते हैं हम कैपिटल अकाउंट, ठीक है. नाउ द लास्ट कंसेप्ट इज दैट ऑफ इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स एंड इंटरेस्ट ऑन कैपिटल. इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स मतलब हमने पैसे निकाले फर्म से बाहर, ठीक है. तो अब अगर मैंने क्वेश्चन में लिखा कि मैं अगर बिगिनिंग ऑफ एवरी मंथ पैसे निकाल रही हूँ, मतलब कि पहले मैंने निकाला 1 जनवरी को पैसे, बिगिनिंग ऑफ एवरी मंथ, फिर निकाला 1 फेब को, ऐसे करते करते मैंने लास्ट कब निकाला होगा, 1 दिसंबर को, राइट. तो अब हम क्या यूज करेंगे, 1 जनवरी को निकाला मैंने तो अब मेरे पास कितने मंथ्स रह गए टोटल मिलाकर, 12 महीने रह गए. 1 जनवरी को निकाला तो कितने मंथ्स रह गए, 12. लास्ट ड्रॉइंग कब करी होगी मैंने, 1 दिसंबर को, अब कितने मंथ्स रह गए, 1. इसका करो एवरेज, विच कम्स आउट टू बी 6.5, राइट. तो अब हम कैसे निकालेंगे, बिगिनिंग ऑफ एवरी मंथ में टोटल ड्रॉइंग्स इनटू रेट ऑफ इंटरेस्ट इनटू मंथ्स, तो जो कि आया 6.5, राइट. तो हम इसमें जब हमारा बिगिनिंग ऑफ एवरी मंथ तो हमने क्या लिया, 6.5. इन द सेम मैनर, इसी लॉजिक से मिडिल ऑफ एवरी मंथ में 6 आएगा, एंड ऑफ एवरी मंथ में 5.5 आएगा, ठीक है. लॉजिक इज दिस. अगर आपको इस लॉजिक से देखना है आप ऐसे भी कर सकते हो, एंड इफ यू वांट टू लर्न आप ऐसे इसको याद कर सकते हो, बट मैंने आपको लॉजिक एक्सप्लेन कर दिया. क्वार्टरली अगर मैं निकाल रही हूँ, बिगनिंग ऑफ एवरी क्वार्टर तो 7.5, मिडिल में 6, एंड में 4.5. 6 मंथ्स में निकाल रही हूँ, हर 6 महीने में तो 3.5, 3 और 2.5, राइट. सो दिस वॉज अबाउट इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स. लास्ट इज इंटरेस्ट ऑन कैपिटल. अगर आपको कैपिटल एट द एंड या फिर कैपिटल एट द बिगिनिंग में से कोई एक चीज चाहिए और एक चीज गिवन है, तो अब हम वो कैसे निकालें. कैपिटल एट द एंड निकालनी है मेरे को सपोज, तो हम कैसे निकालेंगे, लॉजिक अप्लाई करो. कैपिटल एट द एंड क्या होगा, जो आपने बिगिनिंग में पैसा लगाया प्लस कुछ अगर आपने एडिशनल कैपिटल इंट्रोड्यूस करी, माइनस अगर आपने कुछ विड्रॉ कर लिया, प्लस प्रॉफिट और माइनस लॉस, इससे क्या आ जाएगा, कैपिटल एट द एंड आ जाएगी, राइट. So now, one last thing which is left is, मैंने आपको कहा था ये जो भी हम PNL appropriation में जो भी हम चीजें रिकॉर्ड करते हैं वो हम तभी रिकॉर्ड करेंगे जब मेरे पास क्या होगा, प्रॉफिट होगा. जिस भी टाइम पे अगर लॉस हो रहा है तो मैं पार्टनर को सैलरी नहीं दूंगी, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं दूंगी, तभी दूंगी जब मेरे को क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है. सो लेट्स लुक एट वन क्वेश्चन. नेट प्रॉफिट हियर इज 80,000, कैपिटल इज 2 लाख, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल इज 8%, सैलरी इज 96,000, ठीक है. तो मतलब मेरे को 96,000 सैलरी देनी है और इंटरेस्ट कितना है, 8% ऑफ 2 लाख, 1,60,000, टोटल मिलाकर मेरे को 2,56,000 रुपीज पार्टनर को डिस्ट्रीब्यूट करने हैं, ठीक है. बट उस साल मेरे पास जो नेट प्रॉफिट है वो है सिर्फ 80,000, ठीक है. तो मतलब क्योंकि ये अपोर्शनमेंट ऑफ प्रॉफिट है, मतलब जिस टाइम पे प्रॉफिट जितना है मैं उतना ही दे सकती हूँ, मेरे पास प्रॉफिट सिर्फ 80,000 का है, मैं 2,56,000 नहीं दे सकती, मैं सिर्फ मैक्सिमम 80,000 दे सकती हूँ. तो अब हम क्या करें, तो अब हम क्यों ना हम ये करें कि हम इनकम बना लें एक रेशो. हमने क्या करा, 1,60,000 और 96,000 को क्या निकाल लिया, रेशो निकाली, विच कम्स आउट टू बी 5:3. अब मैं ये प्रॉफिट 80,000 जो है इसको 5:3 में डिस्ट्रीब्यूट कर दूंगी, राइट. तो मतलब जितना प्रॉफिट है मैं उतना ही डिस्ट्रीब्यूट करूंगी, उससे एक्स्ट्रा मैं नहीं दे सकती, राइट.
जिस मंथ में अगर लॉस हो रहा है तो मैं तब ये दूंगी ही नहीं, राइट? सो यस, दिस वाज ऑल अबाउट पार्टनरशिप अकाउंट्स, फंडामेंटल ऑफ पार्टनरशिप अकाउंट. आई हैव ट्राइड टू कवर ऑलमोस्ट ऑल द टॉपिक्स. देयर इज जस्ट वन टॉपिक विच इज लेफ्ट इन दिस, दैट इज एडजस्टमेंट टेबल, विच आई विल बी टेकिंग इट इन द नेक्स्ट वीडियो. सो I just want your feedback, especially for the ones who are preparing for the 12th board exams, whether this video is useful for them or not, and whether I should continue with the crash course. So I just want your feedback. So if you like my video, please hit the like button and do share it with your friends. Thank you so much.